This month we are concentrating on the pre-existence and birth of Lord Shri Jesus Christ. इस महीने हम प्रभु यीशु मसीह के पूर्व अस्तित्व और प्रभु मसीह के जन्म पर विचार कर रहे हैं. Last week we looked at the pre-existence of Lord Shri Jesus Christ. पिछले हफ्ते हमने प्रभु मसीह के पूर्व अस्तित्व के बारे में देखा. Today we will look at some of the background things that were happening during the time of birth of Lord Shri Jesus Christ. और आज हम कुछ ऐसी चीजों को देखेंगे जो यीशु मसीह के जन्म के समय में पाश्चात्य में हो रही थी. Our attention goes to one particular couple. और हमारा ध्यान एक ऐसे दंपति की ओर जाता है. They were very religious. वे बड़े धार्मिक थे. They were very particular in observing everything that God was commanding them. और वे परमेश्वर जो कुछ आज्ञा दे रहा था उसे आज्ञा पालन करने में कृतज्ञ थे. And from the beginning of their lives, they were very righteous kind of people. और अपने जीवन में वे शुरू से ही बड़े धार्मिक प्रवृत्ति के थे. In fact, the husband was a priest. और यहाँ तक कि जो पति था वह एक पुजारी था. And he used to get chance in the temple to do certain activities which were very honorable. और उसे कई बार मंदिर में ऐसे कार्य को करने का अवसर मिलता था जो कि बहुत आदर के योग्य समझा जाता था. His name was Zachariah. और उसका नाम जकराया था. He had a wife and his name was Elizabeth. और उसकी पत्नी थी, पत्नी का नाम एलिजाबेथ था. Everything was going well, but they did not have children. और सब कुछ सही चल रहा था किंतु उनके पास बच्चे नहीं थे. They were very religious. वे बड़े धार्मिक थे. I can imagine that they prayed a lot. और मैं इस बात को सोच सकता हूँ कि उन्होंने बहुत प्रार्थना की होगी. The Jewish community was kind of like the Indian community. और यहूदी समुदाय जो हमारे भारतीय समुदाय जैसा था. We are concerned about the business of other people. हम दूसरे लोगों के बारे में ज्यादा चिंता करते हैं. Why did that person did not get married? और वह व्यक्ति का विवाह क्यों नहीं हुआ? When did they get married? और उन्हें उनकी शादी कब होगी? उनके कोई बच्चे हैं क्या? How long it has been that they are married? और कितने साल हो गए उनको शादी किए हुए? And when we meet them, we ask them, so is there any good news? और जब हम उनसे मिलते हैं तब उनसे पूछते हैं कोई अच्छी खबर है क्या? We are just waiting for you. और हम खुशखबरी के लिए इंतजार कर रहे हैं. They must be very depressed. और उन्हें बहुत ज्यादा अच्छा उत्साहित होगा. They must be when they are moving around the community, they could sense that some people are talking about them. और जब समाज में जाते होंगे तो कई लोग कुछ हुए एक बात का एहसास करते होंगे कि कई लोग हमारे बारे में बात कर रहे हैं. Several years past. बहुत साल गुजर गए. After several years past, they became old. और बहुत साल बाद जब वे बुजुर्ग हो गए. They developed other good things that they had in life. और उनके पास और भी जीवन में अच्छी चीजें थी. They had lot of honor among the people. उनके पास लोगों के बीच में अच्छा आदर था. In fact, during one of their annual festivals, when only one priest is allowed to enter into the holiest of holies, Zachariah was allotted to be appointed to go in. और जबकि पर्व के समय में केवल एक पुजारी को अति पवित्र स्थान में प्रवेश का अवसर मिलता था, उसमें जकराया को नियुक्त किया गया कि वह अति पवित्र स्थान में प्रवेश करे. He must be very happy and proud. और वह बहुत ज्यादा उससे खुश होंगे और अपने आप को बहुत अच्छा समझ रहे होंगे. He must have prayed a lot. और उन्होंने बहुत प्रार्थना की होगी. God, you have allowed me to enter into the holiest of holies. कि परमेश्वर आपने मुझे अति पवित्र स्थान में प्रवेश का अवसर दिया. I am going to represent these people. और मैं इन लोगों के को रिप्रेजेंट करूंगा. I am not actually worthy of that. और मैं इसके योग्य नहीं. Because I myself am a sinner. क्योंकि मैं स्वयं एक पापी व्यक्ति. He must have prayed a lot that first forgive all my sins so that I can enter into your presence like that. Otherwise something will happen to me. और उसने प्रार्थना की होगी कि कृपया मेरे पापों को क्षमा कर दीजिए, क्योंकि अगर मैं अपने पापों के साथ अति पवित्र स्थान में प्रवेश करता हूँ तो कुछ मुझे हो सकता है.
And the priestly community was so afraid to enter into the holiest of holies that they say that sometimes they used to put a chain around their leg, one of the legs, so that if something happens and the person dies, nobody else wants to go in there, they can put that chain on. और पुजारी इतने ज्यादा चिंतित रहते थे कि अगर अति पवित्र स्थान में जाते हैं और अगर वहां पर व्यक्ति मर जाता है तो उसके पांव में एक जंजीर लगाई जाती थी ताकि उन्हें बाहर खींचा जा सके, क्योंकि कोई और अंदर जाना नहीं चाहता। उसने धर्मशास्त्र का अध्ययन किया होगा। He knew what are the furniture and items that are there in that holiest of holies। और उसने इस बात का सब अध्ययन किया होगा कि अति पवित्र स्थान में क्या क्या चीजें हैं। One of the things that he had to do was to burn the incense in the holiest of holies। और उस अति पवित्र स्थान में उसे धूप जलाने की जरूरत थी। He was an old man। और वह बुजुर्ग था। Slowly, slowly he walked inside। और वह धीरे धीरे अंदर गया। I can imagine there must be a chain on his leg also। और मैं इस बात को सोच सकता हूँ कि उसके पांव में भी जंजीर रही होगी। And then he went inside. और वह अंदर गया। He was praying on behalf of the people were praying outside. और लोगों के लिए वह प्रार्थना कर रहा था और लोग बाहर थे। He knew that in the holiest of holies there is nobody else there. और उसे पता था कि अति पवित्र स्थान में और कोई व्यक्ति नहीं है, केवल वही अकेला। And while he was going to burn that incense, और जब वह धूप जलाने की शुरुआत करने वाला था, he saw on the right hand side of the incense there somebody standing there. और उसने अपने दाहिनी ओर देखा कि वहाँ कोई खड़ा है। He was very startled. और वह बहुत ज्यादा डर गया। He was very fearful. और वह बहुत ज्यादा डर गया। I prayed a lot. कि मैंने बहुत प्रार्थना की। I hope that this is not the last day of my life. और मैं इस बात के उम्मीद कर रहा था कि ये मेरे जिंदगी का आखिरी दिन। People were telling me that you know to enter into the holiest of holies it's a very dangerous thing to enter into the presence of God. Some people can die also. और ये लोग कह रहे थे कि अति पवित्र स्थान में प्रवेश करना बहुत खतरनाक है, क्योंकि परमेश्वर की उपस्थिति में प्रवेश करते वक्त कई लोग मर भी सकते हैं। और वह शायद कांपने लगा। And that person, the angel of God said, "Fear not." और वह व्यक्ति जो कि परमेश्वर का स्वर्गदूत था उसने कहा, मत डर। I have good news for you. मैं तेरे लिए खुशखबरी लेकर आया हूँ। Your wife, your prayers, I have been heard. और तेरी प्रार्थनाएं सुन ली गई हैं। और जकरिया सोच रहा है कि कौन सी प्रार्थना। मैं किसी चीज के लिए मांग नहीं रहा था। I was just praying that God will protect me here while I go into this sanctuary. मैं केवल इस बात के लिए प्रार्थना कर रहा था कि जब मैं इस अति पवित्र स्थान में आता हूँ तो परमेश्वर मेरी सुरक्षा करे। और किस प्रार्थना के विषय में यह स्वर्गदूत बात कर रहा है? Or the angel said that your prayers have been heard, your wife Elizabeth is going to bear you a son. और स्वर्गदूत ने कहा कि तुम्हारी प्रार्थनाएं सुन ली गई हैं और तुम्हारी पत्नी एलिजाबेथ का एक बच्चा होगा। So then you remember. तब उसे याद आया। Yeah, I remember. क्या मुझे याद आता है? This was a long time. बहुत साल पहले की बात। You know we were young. हम बहुत जवान थे। That time we were expecting. और उस समय हम उम्मीद कर रहे थे। We were expecting that the community will keep quiet about us if we have children. तब हम उम्मीद कर रहे थे कि अगर हमारे पास बच्चे हों तो समाज थोड़ा चुप रहता। Sometimes now because of email and Facebook and all, we can get connected with lot of old people. और हम अब फेसबुक और ईमेल के द्वारा बहुत से बुजुर्गों से हमारा संपर्क हो सकता है। We can get connected with the people that we knew long time ago. और हम ऐसे लोगों से बात कर सकते हैं जिन्हें हम बहुत साल पहले जानते थे। And when they contact us, we remember the things of the old time, what was good days. और जब वे लोग हमसे संपर्क स्थापित करते हैं तो हमें याद आता है कि वो पुराना समय कितना अच्छा था। Zakaria must have thought, yeah, you reminded me of a very long time. और जकरा सोच रहा होगा कि तुमने तो मुझे बहुत पुराने समय का याद दिलाया। हाँ, हम लोग बहुत प्रार्थना करते थे तुम सही हो। And he's thinking about it. और वह इन सारी चीजों को शायद सोच रहा है। And the angel is telling him that he will be called great in the sight of God.
और सर्दूत उसे बताता है कि जो बालक होने वाला है वो परमेश्वर की नजर में महान होगा। The community will rejoice because of it. और पूरा समाज उसके लिए खुश होगा। Lot of people are going to come to the Lord because of him. और बहुत से लोग परमेश्वर के पास आ जाएंगे उसके कारण। And he would be very pure and he would be very particular about his eating habits. He will never drink any wine. और वो पवित्र होगा और उसके भोजन शैली अलग होगी और वह कभी शराब नहीं पिएगा। He will be actually filled with the Holy Spirit from birth onward. और वह जन्म से ही पवित्र आत्मा से भरा हुआ होगा। And he is going to turn the people towards God. और वह परमेश्वर के और लोगों को फेरेगा। The angel is going on and on about all the good things that are going to happen to this child and he is the father. He will be the father. और स्वर्गदूत इन सारी चीजों को बता रहा था कि ये सारी अच्छी चीजें इस बालक के साथ होंगी और जकरिया उसका पिता होगा। और जकरिया अपना सिर हिला रहा है कि नहीं नहीं, आप क्या बात कर रहे हैं, मैं बुजुर्ग हूँ और अगर मैं बच्चे के लिए उम्मीद करूंगा तो लोग मेरे बारे में। और मैं खुश हूँ कि आप आए और आपने ये सारी चीजें बोली कि मैं से खुश हूँ। और उसने कहा होगा कि मेरे बाल भी सफेद हो रहे हैं। Actually, I'm old. और मैं बुजुर्ग हूँ। And my wife is well advanced in age. और मेरी पत्नी भी बुजुर्ग है। He was very polite about his wife. और वो पत्नी के बारे में बड़ा पोलाइट था। He said that my wife is well advanced in age. He said that she was old. He could say about the woman was old. और उसने अपने पत्नी के बारे में यह नहीं कहा कि वो बुजुर्ग है, उसने कहा कि वो उम्र में ज्यादा बढ़ गई है। स्त्रियों के बारे में नहीं कहते कि वो बुजुर्ग है। और वो अपनी जिंदगी से बड़ा संतुष्ट था। पीपल आर गिविंग हिम ग्रेट ऑनर। और लोग उसे बड़ा आदर कर रहे हैं। ही इज गोइंग टू टेक केयर ऑफ द बेबी, बेबी सिटिंग इश्यूज एंड ऑल, वी आर गेटिंग ओल्ड। और बच्चे की देखभाल कौन करेगा, हम तो बुजुर्ग हो रहे हैं। और वो इस मोड में था कि जाकर परमेश्वर से वापस बोल दो कि हम ठीक ठाक हैं, धन्यवाद आपके इसके लिए। और स्वर्गदूत ने कहा कि मैं जिब्राइल हूँ। You think that your beard is white and you have got some 70-80 years of experience, so you are very well knowledgeable. और तुम सोचते हो कि तुम्हारी दाढ़ी सफेद हो गई और तुम 70-80 साल का तुम्हारे पास अनुभव है तो तुम बड़े ज्ञानी हो। Gabriel must have said that you think that you know a lot about theology. और शायद जिब्राल ने कहा होगा कि तुम्हें बड़े धार्मिक शास्त्रों का ज्ञान है। And you are very happy that this lifetime chance you got to enter into the presence of God. और तुम बड़े खुश हो कि तुम्हें जिंदगी में इतनी अर्थात परमेश्वर के सामने आने का मौका मिला। I am an archangel and I stand in the presence of the living God for centuries. और मैं प्रधान दूत हूँ जो कि परमेश्वर की उपस्थिति में कितने हजारों सालों से। Your experience is nothing. तुम्हारा अनुभव कुछ भी नहीं। In fact, on this case, I have been working for about 20 centuries now. और इस घटना पर मैं करीब 2000 साल से काम कर रहा हूँ। And I am coming to give you good news. और मैं आकर तुम्हें खुशखबरी सुना रहा हूँ। You don't want to take it. और तुम इसे नहीं स्वीकार कर रहे हो। You are talking too much. और तुम बहुत कुछ बोल रहे हो। What I'm going to do is I'm going to disable your speech today. और मैं तुम्हारे बोलने की क्षमता को बंद करने वाला हूँ। You will be quiet for until the time this all things happen. You keep your mouth shut. और तुम अपने मुंह का बंद रखोगे जब तक ये सारी चीजें नहीं हो जाती। जकरिया सर। और जकरिया ने कहा। This speech is gone. उसकी आवाज चली गई। Gabriel must have said this, don't worry about it, it will come back, don't try to do anything about it, it will come back by itself when the time is over. Outside the people must be worried, it is, I think inside, it is not coming out.
और बाहर लोग चिंतित हो रहे होंगे कि ये व्यक्ति अंदर गया और ये वापस नहीं आ रहा। धूप जलाने वगैरह में थोड़ा टाइम तो लगता है, मगर फिर भी उसे बाहर तो आना चाहिए। और किसी ने कहा होगा कि हम उस जंजीर को खड़खड़ा के देखें। और वैसे देखते हैं कि वो जकराया जो बुजुर्ग व्यक्ति है वो बाहर आ रहा है, और उन्हें शायद थोड़ी तसल्ली हुई होगी कि वो वापस आ रहा है। और उन्होंने पूछा होगा कि क्या हुआ, इतने देर से कैसे आ रहा है, और वह कुछ भी नहीं कह रहा है। और वह अपने हाथ वगैरह दिखाकर कुछ बोलने की कोशिश कर रहा है। और जकरा सोच रहा है कि यह बहुत बड़ा समस्या है, मैं बुजुर्ग हूँ। और गैब्रियल कहता है कि मेरा बच्चा होने वाला है, और मेरी आवाज भी उसने बंद और मैं कैसे बता दूं कि मेरी पत्नी का बच्चा होगा। नाउ इट इज मोर डिफिकल्ट टू एक्सप्लेन बाय जेस्चर देन माय वाइफ इज गोइंग टू बिकम प्रेग्नेंट। और यह बहुत मुश्किल काम है लोगों को हाथ इशारे से बताना कि मेरी पत्नी और लोग सोचेंगे कि मैं कोई पागल व्यक्ति हूँ। और लोगों ने सोचा होगा कि तुम बात नहीं कर रहा हो, तुम्हें डॉक्टर के पास ले जाने की और उसने शायद इशारों से बताया होगा कि मेरे पास सब कुछ ठीक है, मैंने एक दर्शन देखा और वह घर वापस गया और एलिजाबेथ गर्भवती हुई। And after 6 months, this Elizabeth was a relative of Mary, who was mother of Lord Sri Jesus Christ. और ये एलिशिबा जो थी मरियम के रिश्तेदार थी जो कि परिश्मती की माता थी। After 6 months, God sent angel Gabriel to Mary to announce the birth of Lord Sri Jesus Christ. और 6 महीने बाद परमेश्वर ने जिब्राइल को मरियम के पास भेजा परिश्मती के जन्म के बारे में बताने के लिए। I can imagine that God told Gabriel all the message. और मैं सोच सकता हूँ कि जिब्राइल को परमेश्वर ने सारे संदेश दिया। At the end of all the instruction, while Gabriel was ready to go, और जब सारे पर जो कुछ बोलना है परमेश्वर ने बता दिया और जब जिब्राइल जाने के लिए तैयार हो, I can imagine that God must have told Gabriel all the more things. और परमेश्वर ने जिब्राइल को कहा होगा कि एक और चीज, you take the speech away of this poor lady, she will ask you some questions, that is all right. If that person, she is a lady, she will have a more difficult time than that Zachariah. और परमेश्वर ने कहा होगा कि इस बिचारी लड़की के आवाज बंद मत कर देना, क्योंकि सुबह कुछ प्रश्न पूछ सकती है, मगर अगर तुम आवाज बंद कर दोगे तो उससे ज्यादा समस्या हो जाएगी। और अगर वो प्रश्न पूछती है तो उसका केवल जवाब देना और सब कुछ सही हो जाएगा। और कुछ हफ्तों में हम उनका घटना को और ज्यादा देखेंगे। Then Mary, who is pregnant with Lord Sri Jesus Christ, she goes to meet Elizabeth, who is pregnant with John. और मरियम जिसके जो कि प्रश्न मसीह के साथ गर्भ में है, और वह एलिशिबा से मिलने जाती है जिसके गर्भ में जॉन है, and she stays there for a few months, और वहाँ पर कुछ महीने के लिए रहती है। Later on, Elizabeth gives birth to a son. और बाद में एलिशिबा एक बच्चे को जन्म देती है। On the eighth day, there is the naming ceremony. और 8वें दिन बच्चे का नाम देने की का रिवाज है। All the neighbors are very happy. और सारे पड़ोस के लोग बड़े खुश हैं। They thought that Zachariah is very old. और उन्होंने सोचा था कि जकरिया बहुत बुजुर्ग है। We don't want his name to vanish away. और हम नहीं चाहते थे कि उसका नाम ऐसे ही मिट जाए। Maybe we should name Zachariah's son after him only, and we'll call him Zachariah Junior. और उन्होंने सोचा कि हम उसके बच्चे को जकरिया के नाम पे ही जकरिया जूनियर रख देते हैं। और एलिशिबा ने कहा नहीं नहीं नहीं, हिज नेम इज जॉन।
और उसका नाम यूहन्ना होगा। और उन्होंने कहा कि तुम्हारे परिवार में तो ऐसा कोई यूहन्ना नाम का है ही नहीं। और उन्होंने कहा कि स्त्री से पूछने की जगह हम व्यक्ति से पूछें। और जकरा ने एक लिखने के लिए टैबलेट मंगवाई। As soon as he started writing, that his name was John, his speech was restored. और जैसे ही उसने लिखना शुरू किया कि उसका नाम यूहन्ना रखा जाएगा, उसकी आवाज खुल गई। And he started praising God. और वो परमेश्वर की स्तुति करने लगा। God is interested in each one. और परमेश्वर हम में से हर एक में इंटरेस्टेड है। Before we took an interest in God, God has already taken an interest in us. हम परमेश्वर के बारे में जानने की इच्छा रखने से पहले परमेश्वर हम में इच्छा रखता है। We might study a few books and we might spend some time in meditation and we might spend a few years in religious work, but God has been interested several centuries before. और हम कुछ किताबों को पढ़ने में, धार्मिक किताबों को पढ़ने और धार्मिक चीजों के बारे में जानने के लिए उत्सुक हो सकते हैं, किंतु परमेश्वर ने कई सैकड़ों सालों पहले इसके बारे में सोचा है। God is interested that we might live with him forever. और परमेश्वर इस बात को चाहता है कि हम परमेश्वर के साथ हमेशा हमेशा के लिए रहें। He is involved in each one of our lives. और परमेश्वर हम में से हर एक की जिंदगी में अपना हिस्सा रखना चाहता है। God is constantly trying to communicate to us about himself. और परमेश्वर हमेशा अपने बारे में हमसे वार्तालाप करना चाहता है। If we are resistant to his communication, that will displease God. और परमेश्वर जो कुछ अपने बारे में हमें बताना चाहता है, उसका हम विरोध करें तो परमेश्वर उससे खुश नहीं होता। God was interested to send the second person of the Trinity, who is God himself, to this earth. और परमेश्वर जो कि त्रिएक परमेश्वर का जो द्वितीय व्यक्ति है, उसे दुनिया में भेजने के लिए तैयार है। And that planning was going on before the creation of the world. और यह सृष्टि के पहले से ही परमेश्वर ने नियुक्त किया हुआ है। In the knowledge of God, God was preparing for our salvation even before the creation. और परमेश्वर के ज्ञान के अनुसार हमारे लिए धार के मार्ग को परमेश्वर ने सृष्टि के पहले से ही योजना बनाई हुई है। It is written about Lord Sri Jesus Christ in the scripture that he is the lamb slain before the creation of the world. क्योंकि प्रभु यीशु मसीह के बारे में लिखा हुआ है कि वह ऐसा मेमना है जिसका वध सृष्टि के पहले ही हुआ हो। The story of the birth of John that we look today. और यूहन्ना के जन्म की घटना को हमने आज देखा। God sent John so that he can recognize Lord Jesus Christ for the masses. परमेश्वर ने यूहन्ना को देखा ताकि वह प्रभु मसीह को पहचान ले लोगों के सामने। And when he saw Lord Sri Jesus Christ, this is what he told about Lord Jesus. और जब यूहन्ना ने प्रभु मसीह को देखा तो उसने प्रभु मसीह के बारे में यह बताया। He said, "Behold." और उसने कहा, देखो। The Lamb of God that takes away the sins of the world. यह जगत का मेमना है, तो परमेश्वर का मेमना है जो जगत के पाप को उठा ले जाता है। That was recognized by John before any of the disciples could recognize that about Lord Jesus Christ. और यूहन्ना ने इस बात को पहचान लिया था इससे पहले कि प्रभु मसीह के कोई भी शिष्य इसे पहचान सके। This was one of the important messages that God wanted to send about Lord Jesus Christ to the people. और यह एक बहुत महत्वपूर्ण मैसेज था जो परमेश्वर प्रभु मसीह के बारे में लोगों को बताना चाहते हैं। John said, "Behold, that means leave everything and look." और यूहन्ना ने कहा, देखो, इसका मतलब है कि सब कुछ छोड़कर देखो। Lord Jesus Christ is the Lamb. और प्रभु मसीह मेमना है। He is the sacrificial Lamb. प्रभु मसीह बलिदान हुआ मेमना है। Lord Jesus Christ is the sacrifice that has taken place for our sins. और प्रभु मसीह वो बलिदान है जो हमारे पापों के लिए हुए हैं। Our sins should have annihilated us and taken our life. और हमारे पापों ने हमें
पूरी रीति से नष्ट कर दिया होता और हमारी जिंदगी ले ली होती। But God, Jesus Christ, who is eternal God Himself, He took up all our sins on Himself and He underwent that sacrifice, the death that we should have done. और प्रभु मसीह जो कि अनंत काल के लिए सनातन के परमेश्वर हैं, उन्होंने हमारे सारे पाप को अपने ऊपर उठा लिया और प्रभु मसीह उसने उस मृत्यु को ले लिया जिस मृत्यु को हमें होकर गुजरना था। हम प्रभु मसीह के चरणों पर आ सकते हैं। हम कह सकते हैं कि प्रभु मसीह हम आपसे प्रेम करते हैं। मैं पापी हूँ। यू आर सिनलेस। आप पर पाप रहित हैं। You did not have to die for me. आपको मेरे लिए मरने की जरूरत नहीं थी। But you voluntarily took upon my death on yourself. किंतु आपने स्वयं होकर मेरी मृत्यु को अपने ऊपर उठा लिया। You have taken all my sins on yourself. आपने मेरे सारे पापों को अपने ऊपर उठा लिया। Now I can be free from sin because of your sacrifice, because you are the Lamb. अब मैं पापों से मुक्त हो सकता हूँ क्योंकि आपने उस बलिदान को मेरे लिए कर दिया है। I want to come under your shelter. मैं आपके शरण में आना चाहता हूँ। I have tried my best to get rid of my sins. मैंने पूरी कोशिश की कि मैं अपने पापों से छुटकारा पा सकूं। I have been unable to do that. मैं ऐसा नहीं कर सका। I want to take all my sins and give it to you. और मैं अपने सारे पापों को लेकर आपको देना चाहता हूँ। As soon as we do that, we are freed from sin and the penalty of sin, which is death. और जैसे ही हम करते हैं, हम पाप से छुटकारा प्राप्त कर लेते हैं और पाप के दंड से भी छुटकारा प्राप्त कर लेते हैं। Although our bodies may die, हमारा शरीर भले ही मर जाए, but we can live with God forever. किंतु हम परमेश्वर के साथ हमेशा हमेशा के लिए जीवित रह सकते हैं। And God is going to give us a new body, identical like this, but which that is immortal, that cannot die. और परमेश्वर हमें एक नए शरीर को देना चाहता है, जो कि एक नया शरीर है जो कभी नहीं मरता। God has given us an identity. और परमेश्वर ने हमें एक व्यक्तित्व दिया है। And he is never going to take that identity away from us. और परमेश्वर हमारी उस पहचान को हमसे कभी भी अलग नहीं करेगा। God wants us to remain in that identity with him, in fellowship with him forever. और परमेश्वर चाहता है कि हम उस पहचान में बने रहें और परमेश्वर के साथ हमेशा हमेशा तक उस व्यक्तित्व में रहें। And it is possible through the person and work of Lord Jesus. और यह प्रभु मसीह के काम और प्रभु मसीह के व्यक्तित्व के रूप द्वारा यह संभव है।